अय्यो प्रेमात हेही असत हो तेही ही असत शुभ अश्विका ओके पार्ट आय वन हंड्रेड फोर सो पार्ट वन झिरो थ्री मध्ये बघितलं होतं आपण अश्विका हॉस्पिटल मधून घरी येते आणि तसंच बेडरूम मध्ये असते आणि शुभला फ्रेंडचा कॉल येतो तर त्याच्यासोबत बाहेर जातो कॉफी शॉप मध्ये तर तिथे आयशा येते आणि तसंच शुभला खूप राग येतो तर तसंच ओरडतो आयशावर आणि त्या फ्रेंडवर सुद्धा तर आयशा शांत करत असते शुभला की प्लीज खाम डाऊन बोलू आपण देन शुभ बसतो शांत सो आता पुढे बघू काय काय बोलणं होणार आहे शुभ अँड आयशाचं शुभ तसंच फोन काढून मेसेज चेक करतो अश्विकाचे पण अश्विकाचा काहीही एक मेसेज किंवा कॉल नसतो आणि मग तसंच फोन ठेवून बसतो आणि इतक्यात तिथे कॉफी कॉफी घेतात आणि मग आयशा बोलते की आपने अश्विका को मेरे बारे में क्यों नहीं बताया शुभ बोल तो मुझे कभी लगा ही नहीं था कि हम कभी मिलेंगे और वैसे भी सब खत्म हुआ था हमारा तो मुझे आगे बढ़ना था और मैं बढ़ गया लेकिन तुमने ये जो अभी किया है ना मेरे साथ और अश्विका के साथ बात करके ये बहुत गलत किया है इट इज नॉट एक्सपेक्टेड आयशा बोलते मैंने कुछ गलत नहीं किया है जो था सब सच बताया और प्रूफ के साथ बताया फिर इसमें गलत क्या है मैंने आपके साथ कुछ नहीं किया और को सिर्फ बताया है दिखाया है प्रूफ और कुछ नहीं शुभ तो, हाँ तो सब खत्म होने के बाद बताने की कोई जरूरत नहीं थी मैं रिलेशन में था, था ही नहीं तुम्हारे साथ फिर क्या दिखाना था तुमको उसको और तुम्हारी वजह से आज किस सिचुएशन में है वो तुम्हें अंदाजा भी नहीं है उसका हाँ करेक्ट तर आयशा बोलते कि खत्म कब हुआ हमारा कब हमने मिलके म्यूचुअली ब्रेकअप किया है बताओ मुझे लास्ट दिन की कन्वर्सेशन याद है तुम्हें ग्रुप में सब बैठे थे हम और फिर सब चले जाने के बाद क्लासरूम में जाके एक दूसरे को हक करके कितना रोए थे और प्रॉमिस भी किए थे कि कभी अलग नहीं होंगे और फिर उसके बाद सिर्फ चार्ट पे बात हुई है लेकिन ब्रेकअप नहीं और हमारा रिलेशन था बस हमने कभी एक दूसरे को लव यू नहीं बोला हम्म और ना फिजिकली कुछ हुआ एक्सेप्ट हग एंड हैंड होल्डिंग मग शुभ बोल दो तो अब तुम्हें यह बोलना है कि मैं एट सेम टाइम दोनों को डेट कर रहा हूं मैंने तुम्हें और अश्विका को चीट किया है यही सब बोलना है ना आयशा बोलते नहीं मैं बिल्कुल ये सब नहीं बोल रही हूँ लेकिन मुझे जो सच था और है वो सामने लाना था बस और कुछ नहीं शुभ बोल दो अब आगे क्या करना है बताओ क्या चाहती हो तू तर आयशा बोलते मैं कुछ नहीं चाहती बस या लास्ट मीटिंग था हमारा दैट्स इट और आगे कभी नहीं मिलेंगे हम और ना मैं आपको कभी कॉल मैसेज करूंगी तर शुभ ठीक है बोलू उठत फोन घेक्षा कॉल करतेभिक्षा रिसीव नहीं कर बिकॉज किचन मध्य मम्मा सोबत अश्विता ऐको पर हॉस्पिटल चीरी गाटली सो परत नको अश्विकाला कॉल नाही कर अशुभ आणि मग बिल पे करत असते आयशा तर शुभ पटकन पैसे देऊन टाकतो तर आयशा बोलतो की प्लीज उनके पैसे उनको रिटर्न करतो तर शुभ बोलतो की बिलकुल नाही करणार आणि तसाच बाहेर जायला निघतो आणि देन आयशा पण येते शुभ सर्वात पुढे असतो आणि शुभचा फ्रेंड मागे असतो शुभच्या तर त्याला आयशा हाडूच बोलते की शुभ अप पहिले से और ज्यादा हॅन्डसम अब सच में रिलेशन में नहीं होता ना मैं पक्का प्रपोज करती तर तो फ्रेंड विचार तो, फिर अभी ये सब करके उन दोनों को अलग कर करके वही तो इरादा है ना तेरा बोलने तसे शुभ जवर अन बोलते कि शुभ क्या हम फ्रेंड्स रह सकते प्लीज शुभ सरल नहीं बोलो बाइक करेंड बोलते अरे थाम ना एक सोबत हाँ मैं घेन देन

तर आयशा डोत पानी ये तस दुसरी कड़े फेस टर्न करत रड़त असते देन शुभ बाइक वो उतर तिचाक जो मीन्स आयशा कड़े ओ शुभ तसच बोलतो कि आयशा प्लीज शांत हो जाओ मुझे हर्ट नहीं करना था और ना ऐसे रुलाना था पर अश्विका की जो भी हालत है और वो जिस तरह से बिहेव कर रही है ना वो मुझसे सहन नहीं हो रहा है सो प्लीज आप थोड़ा समझो मेरे इस बात को और मग अश्विका हर्ट नाही कर सकता और ना रोता देख सकतो सो so, प्लीज आयुष्या तसाच डोळे पुसून घेत ठीक आहे बोलून जायला सांगते देन जातो घरी आणि जाताच अश्विकाला लाँग मेसेज टाइप करून सांगतो सर्व वर्ड टू वर्ड कन्वर्सेशन तर अश्विका मेसेज रिसीव होताच रीड करून घेते आणि मिक्स फिलिंग फील करू लागते की हा का गेला असेल असं इतकं वेळ का बोलत बसलं असेल बरं झालं जाऊन आलाय आणि क्लिअर कट तिला नाहीच बोललाय Yes, means true love towards अश्विका नेक्स्ट पार्ट इज कमिंग सुन गाईज सो पार्ट वन झिरो फाईव्ह मध्ये बघणार आहे आपण अश्विका असंच विचार करून शांत बसते की रिप्लाय टाईप करते आणि आयशा कायमची गेली की परत येईल कुठेतरी कारणामुळे हो आणि स्टोरी मध्ये पुन्हा पुढे काय काय बघायला मिळणार आहे तेही बघू सो रायटर अँड एडिटर आहे शुभ वासेकर